अभी मैंने इसके अंदर ये छोटा फ़ैन लगा दिया है, ये वाला। ये इसका अपन ओरिजिनल फ़ैन था, इसकी मुझसे मैंने पेचकस से थोड़ा सा बाहर से ही खोले बगैर यहाँ से वायर खींची थी, तो एक वायर मुझसे टूट गई है ये वाली। ये इसकी 3 वायर्स थी, तो एक मुझसे टूट गई, तो इसलिए ये चल नहीं रहा था। ये मेरे घर पे पड़ा हुआ था वैसे ही छोटा सा फ़ैन, पता नहीं किस चीज़ का निकला हुआ था, मगर वो मैंने फिर वायर्स उसके साथ अटैच की हैं और ये यूपीएस चल रहा है। और ये 4 का एरर दे रहा था, एरर 4। अगर आपका फ़ैन ख़राब हो तो ये एरर 4 देगा, ठीक है। तो ये है, बस ये मैंने चेंज किया है। अब इसको मैं बंद कर दूंगा। इसको, ये चूँकि छोटा साइज़ है उस फ़ैन का, मैं कोशिश करूँगा कि इस तरह का फ़ैन ही कहीं से ले आऊँ। ये मिल जाएगा, आम कबाड़ से मिल जाएगा, ये आम फ़ैन पड़े होते हैं। तो ये मैंने छोटा वाला फ़ैन लगाया है, उससे ये चल रहा है, बेहतरीन वर्किंग कर रहा है और उसका नॉइज़ भी नहीं है, मज़े की बात। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको टेप करूँगा और ऐसे ही इसको लगा दूँगा, और मेरे घर में एक जो इसका शोर मचा हुआ था वो ख़त्म हो जाएगा। अभी मैं टेप लेकर आता हूँ। हाँ जी, ये मैं टेप ले आया हूँ, और बस मुझे क्या करना है कि इसको निकाल के इसकी तमाम, ये 12 वोल्ट डीसी फ़ैन, आप 12 वोल्ट वाला लगाना है आपने, चूँकि इसमें 12 वोल्ट करंट होता है। तो आपने, ये मेरे फ़ैन की इनकी तारें थी ब्लैक, रेड और येलो। तो मेरे फ़ैन की थी ब्लैक, रेड और ब्लू। तो मैंने ब्लैक और रेड को वैसे ही कनेक्ट कर दिया, ब्लैक को ब्लैक के साथ, रेड को रेड के साथ, ब्लू को मैंने येलो के साथ कनेक्ट किया है। अब मैं सिंपली इसको टेप कर देता हूँ। इसको थोड़ा सा खींच के अच्छे तरीके से पक्का टेप करना है, ताकि ये बिल्कुल भी कनेक्शन लूज़ ना हो। लूज़ कनेक्शन जो होते हैं, ये देखें, ये मेरी रेड वायर उतर गई है, तो लूज़ कनेक्शन जो है वो किसी वक्त भी इसको दोबारा बंद कर सकता है। तो इसलिए इसको आपने अवॉइड करना है कि कनेक्शन आपका लूज़ नहीं होना चाहिए किसी भी सूरत। और कोशिश करें, अगर आप इस कनेक्शन को लगाने के बाद इसको सोल्डर कर सकें, टांका लगा सकें, तो वो सबसे अच्छा तरीका वही है कि उससे कभी भी कनेक्शन लूज़ नहीं होता है। मेरे पास काविया है, लेकिन वो ख़राब है, तो मैं इसलिए इसको ऐसा कुछ नहीं कर पा रहा, लेकिन आप इसको सोल्डर कर सकते हैं आसानी के साथ। ये मैंने तार छीली थी, ख़राब हो गई है। ये मैं, आज तो संडे है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आज मैंने इसको इसलिए खोला था कि आज मैंने इसका हल करना ही करना है। मैं बहुत तंग था इससे, तो अभी मैंने इसको हल इसका कर दिया है। आप बेफिक्र रहें, मैं ये फ़ैन जाऊँगा किसी कबाड़ वाले के पास से मुझे मिल जाएगा, तो ये मैं लगा दूँगा। बाकी रही
तो ये मेरे घर से कम जो एक शोर है वो ख़त्म हो जाएगा। ये जी तीनों वायर्स मैंने अच्छे तरीके से मैंने तो मैनुअली जोड़ी हैं। आप प्लीज़ इसे सोल्डर कीजिएगा। मेरे पास अभी काबिया नहीं है। जब मैं ये फ़ैन लाऊंगा तो ये मैं पूरा ही ले आऊँगा ताकि उसका ग्रिप भी उसमें लग जाए। ये जो लूज़ कनेक्शन होते हैं या कम लगे हुए, ये बहुत काम ख़राब करते हैं। शायद हमें नहीं समझ आती, हम कहते हैं कुछ नहीं होना, इसको क्या होना है। कनेक्शन के अंदर से जब करंट गुजरता है तो वो आहिस्ता आहिस्ता लूज़ हो जाता है। मैं अब इसे यही टेप कर देता हूँ। ये मैंने बिल्कुल टेम्परेरी जोड़ रहा हूँ इसे। ये मैं जो ही अपना नया ले आऊँगा तो मैं इसे निकाल दूँगा। ये उन्होंने नहीं करके दिया था, मुझे करना वैसे ये था कि इस फैन की रेड तार के साथ मैंने ये कैपेसिटर रखा था, ये मुझे जोड़ना था। लेकिन चूँकि अब मेरा काम वो मेरा फ़ैन ही ख़राब हो गया है तो इसलिए मैं अब वो तो नहीं जोड़ रहा, लेकिन मैंने फ़ैन बदल दिया है। ये छोटा फ़ैन है और ये उम्मीद है कि इसमें बहुत अच्छे तरीके से चलेगा। इसको मैं मट्टी वगैरह है इसके अंदर मैं इसके झाड़ दूँ। मैंने इसको कोई ज़्यादा करतब नहीं बेले हैं, इसके ऊपर कुछ ज़्यादा नहीं किया है ताकि ये प्रॉब्लम ही ना आए। तो ये ऐसे लगेगा फ़ैन। ये वाला हिस्सा इसका, ये वायरें जहाँ से गुजर रही हैं ये हिस्सा इसका बाहर रहेगा। अब ये इसकी स्पेस है, इसको ताकि फिक्स रहे इसमें भी मैं कुछ लगाता हूँ। ये मेरे पास है, इसको पता नहीं क्या बोलते हैं, बरफ। ये मैं इसमें यहाँ पर अगर ये लग सके तो लगा देनी चाहिए, नहीं तो ये नहीं लग रही है तो मैं इसको कोई और हल इसका निकालता हूँ ताकि मेरा ख्याल है कि अगर ये मैं लगाऊंगा तो ये फ़ैन के आगे आएगी, तो वो सूटेबल नहीं है बिल्कुल भी। ये देखिए मैं इतना सा पीस लिया है। इसको अगर मैं तो ये बिल्कुल बराबर कटेगा। और ये उसमें आसानी से आ भी जाएगा। इसका ये फ़ायदा होता है कि ये थोड़ी मोटी हीट से ख़राब नहीं होती है, जब तक इसको आग ना लग जाए। तो आप इसे इसलिए आसानी से यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर ये इसको हिलने नहीं देगा।
चलिए जी, ये मैं इसका जो इजाफी हिस्सा है वो वैसे ही निकाल देता हूँ। या इसको आप एल्फी वगैरह तो ना लगाएं, ये परमानेंट जुड़ जाएगा। अभी ये हिल नहीं रहा है, ये यहाँ से नहीं कहीं पे भी नहीं जाएगा, तो मैं इसको ऐसे ही लगा सकता हूँ। लेकिन मैं देखता हूँ अगर कुछ मैं इसका और भी कर सकूँ। और इसके साथ मैं ये कर सकता हूँ कि इसके ऊपर कुछ रख सकता हूँ ऐसे ही, ताकि ये बंद होने के बाद भी फिक्स रहे। ऊपर से दबा लेगा ये इसे, और इससे कुछ भी नहीं होगा इंशाल्लाह। ये मेरा कनेक्शन है। इसको मैं, ये ग्रिप का अपनी साइड होती है, ये आपने ऐसे ही लगाना है जैसे ये इसकी साइज़ हो या जैसे ये बना हुआ हो। ये लग गया है और इसको मैं इधर कर देता हूँ। यस, ये बिजली की तारों से साइड पे होना चाहिए इसको। मेरे पास टाई पड़ी है छोटी, मैं वो लेकर आता हूँ। ये लीजिए, ये मेरे पास टाई थी, मैं ये लाया हूँ। वो तारे जाके मेरी आगे लग रही थी, तो अब उम्मीद है कि जब मैं इसे बांध दूँगा ऐसे, तो ये फिर ज़बरदस्त हो जाएगा। और ये कहीं पर भी नहीं लगेगा। चलें, ये बिल्कुल साइड पर है, हटके है, तो ये मैं, वैसे आप इसको कोई सॉलिड तरीके से ही जोड़ें। ये तो चूँकि मैंने फ़ैन बदलना है 1-2 दिन बाद, तो मैं इसको ऐसे रख रहा हूँ। आप इसको प्लीज़ ऐसा नहीं कीजिएगा, आप इसको सॉलिड तरीके से जोड़ें। ये देख लें दोबारा से एक मरतबा, ये यहाँ पे इसके 2 क्लिप से लगे हुए हैं। ये आपको उधर से तो नहीं नज़र आएंगे, तो जब आपने खोलना हो यूपीएस, तो ये आपने खोलने का इसको बहुत आसान तरीका है। आपने ऊपर वाले हिस्से को दबाना है यहाँ से, और ये निकालना है नीचे से पेच खोलने के बाद। ये मैंने दोबारा इसलिए खोला है कि ये मेरी प्लास्टिक गिर गई थी जब मैं वायर्स को ठीक कर रहा था। तो अब ये दोबारा मैं लगा देता हूँ।
ये ले लग गया है, मेरे यूपीएस क्लोज्ड है। मैं इसका आपको चलते हुए भी दिखाऊंगा और सुनाऊंगा कि इसका शोर नहीं होगा, आपको बिल्कुल भी शोर नहीं सुनाई देगा, क्योंकि मैंने इसके अंदर फ़ैन छोटा लगा दिया। आप फ़ैन ना छोटा लगाएं, लेकिन उसकी भी स्पीड थोड़ी कम हो जाती है ये डिवाइस लगाकर, तो आप ये लगाकर इसकी स्पीड कम कर सकते हैं, वो ज़्यादा अच्छा है। मेरा पेचकस भी सही नहीं घूम रहा था, ये तो जा ही नहीं रहा है। चलो ये फिक्स है। ये मैंने इसका फ़ैन चेंज कर दिया है, ये वायर भी इसके साथ है, ये लगाना था नहीं लगाया। ये मेरे हाथ में यूपीएस है, अभी मैं वहाँ लगाता हूँ इसकी जगह पे, फिर मैं आपको भी चेक करवाता हूँ। ओहो, चले जी, ये मेरा चल गया है। इसका स्टिकर बेसिकली यहाँ से मैंने उतार के उसके अंदर चिपकाया था, तो वो अंदर ही रह गया है। तो ये मैंने यूपीएस अपना चला दिया है, ये चल रहा है। ये बता रहा है कि ये कितने 229 आउटपुट है और 88 वॉट इसके यूज़ हो रहे हैं। यही है, अभी इसको वापडा नहीं लगी है, वापडा लगाऊंगा तो ये चल पड़ेगा। थैंक यू वेरी मच।